नमस्कार। खर्राटे लेने की आम समस्या हो गई है। जब व्यक्ति सोते हैं उनकी नाक बजती है, उससे हम कैसे निजात पाएं और छुटकारा पाएं कि हमें हीन भावना से ग्रसित न होना पड़े कि हमारी नाक बजती है, लोग क्या कहेंगे, क्योंकि काफ़ी नाक बज रही है। तो व्यक्ति चाहता है कि हमारा नाक न बजे, न चाहते हुए भी बजती है, तो उसे कैसे छुटकारा पाए? योग के माध्यम से। और हम योग के माध्यम से आपको आसन और प्राणायाम बताने जा रहे हैं। आप इसे 2 हफ्ते करेंगे तो आपको काफी रिलीफ होगा। रिलैक्स। सबसे पहले हमें किसी भी पोजीशन में बैठना चाहिए, कोई भी मुद्रा लगानी चाहिए। 2 ब्रीदिंग 2 टाइम्स इनहेल और एक्सहेल करें। योग का अर्थ होता है जुड़ना। जब हम योग से जुड़ेंगे तो हमें खराटे की जो हम खराटे लेते हैं उससे हमें काफी निजात मिलेगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। आसन। आसन में हम प्रज्ञा आसन करते हैं। जैसे सूर्य नमस्कार में 12 स्टेप होते हैं, वैसे प्रज्ञा में 16 स्टेप होते हैं। हम काउंट के द्वारा 16 स्टेप को एक राउंड में पूरा करते हैं। और हमें चक्की आसन भी करेंगे तो आपको काफी लाभ मिलेगा। और सिंह आसन। और प्राणायाम में आप अनुलोम विलोम, कपालभाति और भ्रामरी प्राणायाम करें तो काफी आपको लाभ प्राप्त होगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आसन। लेकिन आपको जब भी आसन करें तो अपने बॉडी को जरूर वार्म अप करके गर्म करें, उसके बाद ही आप आसन को स्टार्ट करें। चलिए पोजीशन लेते हैं। प्रज्ञा आसन से हम खर्राटों का अंत करेंगे। आप ठान लीजिए अपने मन में। पोजीशन हमारा ये होगा, हमारे पंजे आपस में मिले रहेंगे। इस प्रकार पहले हमें अपने बॉडी को थोड़ा सा मूवमेंट जरूर कर लीजिए। आप काफी वार्म अप नहीं कर पा रहे तो बॉडी को अपने मूवमेंट करने के बाद ही आप आसन करें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं प्रज्ञा आसन। पाम के अंदर अपने हम ऊर्जा को फील करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। ओम ध्वनि का हम उच्चारण करेंगे। ओम। palm open,
प्रज्ञा आसन, संपूर्ण आसन, आयुर्वेद की 3 दोष, वात, पित्त, कफ नाशक सभी रोगों से हमें छुटकारा मिलता है। ये हमारे आयुर्वेद के 3 दोष हैं। रिलैक्स। जब हम इस आसन को करेंगे 2 से 3 राउंड करेंगे, आपकी खर्राटे की समस्या, जो आपकी नाक बजती है, आप डिस्टर्ब होते हैं, आपकी नींद बार बार टूटती है, आप कंट्रोल करते हैं बार बार उठते, तुम्हारी नाक तो नहीं बज रही है, हमारी नाक तो नहीं बज रही है। इससे निजात पाने के लिए आप प्रज्ञा आसन को करें, आपको काफी रिलीफ मिलेगा। और 1 मंथ 2 मंथ करने के बाद आप खर्राटे की संभावना भी खत्म हो जाएगी। चलिए हम अपने आसन पे आते हैं। अब हम करेंगे सर्वांग आसन। सर्वांग आसन आप प्रॉपर नहीं जा पा रहे हैं तो आप अपने लेग को थोड़ा ही उठाइएगा। जैसे हम इस प्रकार हैं, ये हम लेट गए हैं और आप नहीं जा पा रहे तो आप इतना जाएं और ऐसे वापिस आ जाए। यदि आप अच्छी तरीके से कर सकते हैं तो आप करें। ये है सर्वांग आसन। हम अपने दोनों हैंड से ऐसे जाएंगे, पकड़ेंगे कमर को अपने, और दोनों लेग आपका आकाश की तरफ होना चाहिए। लेग के जो हमारे पंजे हैं, जो हमारा टो है, उसे आप देखिए और सांस को होल्ड करें आप, और अपने हिप को पहले रखें, फिर स्लोली स्लोली लेग को डाउन करें। आपका हिप उठना नहीं चाहिए, पहले आपका हिप गिरेगा फिर आपके लेग। चलिए 1 बार और स्टार्ट। इनहेल करते हुए डाउन किए हिप को और स्लोली स्लोली वापस। ये हमारा सर्वांग आसन। अब हम करेंगे पूर्ण हलासन। ये होता है नॉर्मल हमारा हलासन होता है। ये नौकासन के टाइप में होता है कि पूरा हम ऐसे ले जाएंगे, इसको बनाएंगे, लेकिन ये हमारा पूर्ण हलासन नहीं होगा। हमें पूर्ण हलासन के लिए सर्वांग आसन में हमें पोंछ को लेना पड़ता है, फिर हमें लेग को धीरे धीरे डाउन करना पड़ता है। इस प्रकार से पोजीशन, हमने होल्ड किया है, फिर स्लोली स्लोली आएंगे और फिर स्लोली स्लोली वापस। ये हमारा पूर्ण हलासन है। आप इसे एडवांस में थोड़ा करना चाहते हैं तो आप इसे इस प्रकार से करें, उसी प्रकार हम जाएंगे, केवल मेरे हैंड का मूवमेंट चेंज होगा। आप नहीं जा पाते हैं तो बस इतना जाइए और वापस आइए। स्टार्ट। हमने ग्रिप बनाया है और स्लोली स्लोली वापस। रिलैक्स। जब भी हम एडवांस आसन करें तो हमें अपने लेग को सेट कर लेना चाहिए। इस प्रकार से
रिलैक्स। अब हम अपने आसन पे आएंगे। जरूरी नहीं है कि हमें एडवांस आसन पूरी पोजीशन हमें उसी प्रकार ले जानी, आप अपनी क्षमता अनुसार ही थोड़ा ही करें, लेकिन अच्छे से जाएं और अच्छे से अपने पोज को करें और वापस आ जाएं। रिलैक्स। अब हम करेंगे सिंहासन। सिंहासन होता है जिस प्रकार शेर दहाड़ता है उसी प्रकार से हमें करना है सिंहासन। थोड़ा सा हम लेग में गैप देंगे और हमारा पोजीशन इस प्रकार से रहेगा, यूं। और जो हमारा हिप है ऊपर की तरफ होगा, जो हमारी कमर है वो अंदर की तरफ होनी चाहिए। देखिए हमारा पोजीशन ऐसे। पहले हम जाएंगे अपने मणिपुर चक्र को देखेंगे, ऐसे करते हुए हम मणिपुर चक्र को देखेंगे और ऐसे आएंगे तो हमें आ की आवाज निकालनी है। आ, जितना जोर से आप आवाज निकाल सकते उतनी जोर से आप आवाज निकालें। खर्राटे के लिए बहुत ही लाभकारी आसन है सिंहासन। चलिए पोजीशन। इन्हेल करते हुए ये इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं और इसे ऐसे भी आप कर सकते हैं। इस प्रकार से अपने हैंड को या तो ऐसे भी कर सकते हैं, आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं, जिसमें आपको सुविधा लगे वही आप पोजीशन लें। इस प्रकार इसमें टंग निकाल के भी आप कर सकते हैं और टंग को अंदर रख के भी आप कर सकते हैं। और आ की आवाज आप जितनी तेज आवाज निकालेंगे उतना ही आपका आसन अच्छा होगा, आपको खर्राटों से निजात मिलेगा। यदि आप इसे 5 से 10 बार करेंगे बहुत ही लाभ मिलेगा। आपको थोड़ा महसूस होगा कि हमारे गले में खराश हो रही है, आपको हल्का गुनगुना पानी करके अपने बगल में रख लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। आपको पीना नहीं है, सिर्फ आपको ताश मिटानी है, हल्का आपका गला, ताकि आपके गले में खराश न हो। और इस आसन को जो बच्चे थकलाते हैं या तुतलाते हैं उनके लिए भी बहुत ही लाभकारी आसन है सिंहासन। उनको भी आप बार बार कराएं और वही हल्का गुनगुना पानी अपने साइड में रखें। 2 राउंड कराने के बाद बच्चे को थोड़ा सा पिला दें, फिर कराएं। 5 राउंड तो जरूर कराएं। देखिए इसका किस प्रकार से आपको लाभ मिलता है। चलिए रिलैक्स। अब हम करेंगे इसमें चक्की आसन। चक्की आसन से भी जब हम जाते हैं तो हमारे नेक पे दबाव होता है, ऐसे टमी पे दबाव होता है और हमारे नेक पे, जब हमारा विशुद्धि केंद्र और हमारे मणिपुर चक्र पे दबाव। और हम ग्रिप बनाएंगे ऐसे। जरूरी नहीं हम क्रॉस कर ले रहे हैं तो आप भी क्रॉस कर लें, ऐसा नहीं। आप इतना भी इस प्रकार से भी आप ऐसे कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं चक्की आसन, खर्राटे के लिए लाभकारी आसन। 1 2। अक्सर लोग करते हैं चक्की यहीं से यहीं पे ऐसे घुमा देंगे, आपको ज्यादा लाभ नहीं मिलेगा। जब आप प्रेशर देकर यहाँ पे जाएंगे, जो आपका आनंद केंद्र है उस पर दबाव देंगे, आपको काफी लाभ प्राप्त होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 4
एंटी क्लॉक 1 2 3 4 एक काउंट के द्वारा 10 बार 20 बार आप करें। जितना प्रेशर देंगे उतना ही आपका लाभकारी आसन होगा और खर्राटों से निजात पाएंगे आप। चलिए अब हम पोजीशन लेते हैं। टू ब्रीथ इन 2 टाइम्स, इनहेल और एक्सेल। शोल्डर बिल्कुल स्ट्रेट। ज्ञान केंद्र पे डार्क ब्लू कलर स्मरण करें, क्योंकि भगवान का त्रिनेत्र है हमारा ज्ञान केंद्र। रिलैक्स। अनुलोम और विलोम प्राणायाम और कपालभाति और भ्रामरी बहुत ही लाभकारी प्राणायाम। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सम टाइम केवल हम करेंगे, आप उसे 5 से 10 बार सारे प्राणायाम को आप करें। अब हम कपालभाति, आपको बहुत सारे वीडियो में मैंने बताया है कपालभाति और अनुलोम विलोम, आप उसको देख के बार बार करें। और अभी मैं आपको थोड़ा सा आपको बता रही हूँ कि हमें कैसे करना है कपालभाति। जो हमारा नाभि है, मणिपुर चक्र है, उस पर प्रेशर देते हुए नोज के द्वारा एक्सेल, आप इसे फास्ट भी कर सकते हैं। अब हम करेंगे भ्रामरी प्राणायाम, बहुत ही लाभकारी प्राणायाम। आप इसे कोशिश करें मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम करें, बहुत ही जल्दी आपको निजात मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं भ्रामरी प्राणायाम। शंखमुखी मुद्रा लगाते हुए हमें ईयर पे इतना प्रेशर देना चाहिए कि हमें बाहर की आवाज आपको सुनाई नहीं दे। जो भी आपकी आवाज हो, आपके अपने बॉडी की खुद की आवाज सुनाई दे। जो वाइब्रेशन होता है हमारे बॉडी में, आप उसे महसूस करें। स्टार्ट। भौरे के समान भ्रामरी प्राणायाम ओम ध्वनि का उच्चारण करते हुए आप इसे 5 बार 10 बार करें। अभी हम 3 राउंड ये हैं भ्रामरी प्राणायाम। 2 ब्रीथ इन 2 टाइम्स, इनहेल और एक्सेल। खर्राटों से निजात पाने के लिए हमने ये आपके सारे आसन बताए हैं और हमने आपको प्राणायाम बताया है। आप इसे कोशिश करें, हमारे साथ ही आप हमारी वीडियो लगाकर आप करें और देखें और आपको काफ़ी लाभ प्राप्त होगा। मैं ऐसे ही आपको वीडियो भेजती रहूँगी और आपको इसका लाभ उठाइए और बताइए आपको कैसा ये वीडियो लगा।
आपको ये मेरा चैनल पसंद आया है तो इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू।